सर्दियों में होने वाली खांसी जो कई कई दिनों तक तकलीफ का बाइस बनती है, इसका इलाज और इसके लिए इस्तेमाल किए जाने वाले तमाम नुस्खे ही खांसी की असल वजूहात पर डिपेंड करते हैं। ये खांसी एलर्जी भी हो सकती है, किसी इन्फेक्शन की वजह से भी हो सकती है और कभी कभार कुछ सूरतों में ये खांसी एसिड रिफ्लक्स की वजह से भी होती है। और इन सब का इलाज मुख्तलिफ तरीक़ों और मुख्तलिफ अद्वियात के साथ किया जाता है, लेकिन चंद घरेलू नुस्खे और टोटके ऐसे हैं जो कि बिलअमूम हर एक बीमारी के लिए इस्तेमाल हो सकते हैं, क्योंकि दरअसल वो हमारे क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाते हैं, इसीलिए हमें बहुत सारी वायरल और बैक्टीरियल बीमारियों से बचा सकते हैं। आज हम ऐसे ही नुस्खों और ऐसे ही घरेलू टोटकों के मुतालिक बात करने वाले हैं। सेहत से मुतालिक मज़ीद ऐसी वीडियोस को देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि हमारी हर नई अपलोड की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। सर्दियों में अगर एक बार खांसी हो जाए तो वो कई कई दिनों तक हमारे साथ रहती है। ये ज़्यादातर खुश्क खांसी होती है और कभी कभार ये बलगमी खांसी भी हो सकती है। इसके साथ साथ सर्दियों में बुखार, खांसी, फ्लू, नज़ला ज़ुकाम, सर में दर्द, जिस्म में दर्द, इन तमाम मसाइल के लिए हमें कौन कौन सी खुराक लेनी चाहिए। इस लिस्ट में सबसे पहले आता है शहद। शहद गले की खराश को, खुश्की को ख़त्म करके खांसी में हमें आराम देता है। शहद जितना ज़्यादा डार्क कलर का यानी गहरे रंग का होगा, ये उतना ही ज़्यादा मुफीद और सर्दी में होने वाली बीमारियों के ख़िलाफ़ उतनी ही जल्द आराम देगा। शहद को नीम गर्म पानी में हल करके इस्तेमाल करें, लेकिन इसको कभी भी पकाने की गलती ना करें। पकने के बाद शहद अपनी अफादियत खो देता है, इसीलिए अलग से गर्म किए गए पानी के अंदर इसको शामिल करके इस्तेमाल करें। ये फ्लू, नज़ला ज़ुकाम को हल करने के साथ साथ क़ुव्वत मुदाफ़ियत को बढ़ाने में बहुत मुफीद है। क़ुव्वत मुदाफ़ियत पर काम करने के लिए जिंजर यानी अदरक का इस्तेमाल भी बहुत ही मुफीद है। इसको चाय में, कहवे में, पानी में उबालकर या कच्चे ही खाना, इन तमाम सूरतों में अदरक गले की सोजिश को ख़त्म करेगा। रुक रुक कर सांस आने या सांस लेने में दुश्वारी होना, इन तमाम मसाइल को हल करेगा। इसके अलावा बुखार या नज़ला ज़ुकाम की वजह से गले और कान में होने वाला दर्द, इसको भी अदरक का इस्तेमाल ख़त्म कर सकता है। पानी में अदरक को उबाल कर और फिर इस पानी में शहद शामिल करके अगर इस्तेमाल किया जाए तो ये सर्दियों में बहुत बेहतरीन है। शहद की तरह अदरक से मुतल्लिक भी याद रखने वाली बात यह है कि इसको पानी में पकाया तो जा सकता है, लेकिन इसका इस्तेमाल ज़रूरत से ज़्यादा ना करें। अदरक का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल पेट से मुंसलिक मसाइल और सीने की जलन का बाइस भी बन सकता है। फ्लू, नज़ला ज़ुकाम, ये सब वायरल इश्यूज़ हैं, यानी किसी दूसरे शख्स से भी लग सकते हैं, इसीलिए अपने इम्यून सिस्टम पर काम करना बहुत ज़रूरी है। इस सिलसिले में गार्लिक यानी लहसुन का इस्तेमाल किया जाए तो ये बहुत ही अच्छा है। लहसुन में एंटी बैक्टीरियल, एंटी वायरल प्रॉपर्टीज़ हैं। ये इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है, सर्दी के बुखार और नज़ले से बचाता है। इसे आप निहार मुंह भी चबा सकते हैं, जो कि अक्सर लोग वज़न कम करने के लिए भी चबाते हैं। इसके अलावा यखनी में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। ये दोनों ही तरह से फ़ायदेमंद है। रोज़मर्रा इस्तेमाल किए जाने वाली चीज़ों में से एक और बहुत ही ख़ास चीज़ है हल्दी। सर्दी से होने वाला बुखार, नज़ला ज़ुकाम, इम्यून सिस्टम की कमज़ोरी, इन तमाम मसाइल के लिए हल्दी का इस्तेमाल करना बहुत ही अच्छा है। ये ज़माने क़दीम से अद्वियात के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। हल्दी के अंदर हीलिंग प्रॉपर्टीज़ मौजूद हैं, यानी अंदरूनी तौर पर लग जाने वाली कोई चोट हो या अंदरूनी तौर पर इम्यून सिस्टम की कमज़ोरी हो, ये दोनों ही तरह से जिस्म को अंदर से हील करता है, यानी इसको रिकवर होने में मदद देता है। हल्दी का इस्तेमाल जिस्म को गर्म रखने में मदद देता है, इसीलिए जिस्म में होने वाला नमूनिया या सर्दी के मौसम में होने वाला बुखार, इन दोनों की ही कोई गुंजाइश नहीं बचती। हल्दी को आप गर्म पानी में इस्तेमाल कर सकते हैं, शहद के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं, या अपने रोज़मर्रा के खाने में भी इसको शामिल करके इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। इम्यूनिटी की अगर बात की जाए तो विटामिन्स में से विटामिन सी ख़ास तौर पर जिस्म में इम्यूनिटी को बढ़ाने का काम करता है। विटामिन सी जिन तमाम फ्रूट्स के अंदर मौजूद हो या जिन तमाम सब्जियों के अंदर मौजूद हो, उनका इस्तेमाल ज़रूर करें। फ्रूट्स में ऑरेंजेस यानी कीनू वगैरह और इनकी फैमिली से मुंसलिक तमाम फ्रूट्स बहुत ही मुफीद हैं, इनका इस्तेमाल ज़रूर करें। सब्जियों में से तमाम ही तरह की हरी सब्जियां विटामिन सी की एक बहुत बड़ी मिकदार रखती हैं,
मसलन पालक, सलाद पत्ता, खीरा, इन सब का इस्तेमाल ज़रूर करें। ये ना सिर्फ हमारे जिस्म को अंदर से हाइड्रेट रखेंगी बल्कि हमारी इम्यूनिटी को भी बढ़ाएंगी। विटामिन सी जिस्म के अंदर एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल का काम करता है। इसी से मुंसलिक एक और चीज़ है प्रोबायोटिक्स। इनका इस्तेमाल भी जिस्म में वायरस की अफजाइश को ख़त्म करता है। एक ख़ास मिकदार में दही का इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल ज़्यादा ना करें क्योंकि डेयरी प्रोडक्ट्स आपके बलगमी खांसी को बढ़ा सकते हैं, लेकिन किसी ख़ास हद तक इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अलावा प्रोबायोटिक्स के तौर पर आप एप्पल साइडर विनेगर को भी ले सकते हैं। एप्पल साइडर विनेगर भी एक ऑप्शन मौजूद है। नीम गर्म पानी में एप्पल साइडर विनेगर डालकर इस्तेमाल किया जा सकता है। विटामिन सी और प्रोबायोटिक्स ये दोनों ही चीज़ें हमारी इम्यूनिटी को तो बेहतर करती हैं और हमें सर्दियों में होने वाली बहुत सारी बीमारियों से बचा सकती हैं, लेकिन अगर इनका इस्तेमाल बीमार होने से पहले किया जाए तो ये ज़्यादा फ़ायदेमंद है। एक बार फ्लू, नज़ला, ज़ुकाम या बुखार हो जाए तो शुरुआत में विटामिन सी या प्रोबायोटिक्स का इस्तेमाल ना करें। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको ज़रूर लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। शुक्रिया।